सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बजाएं ताकि आप दूसरा अपडेट घंटा भी मिस ना कर पाए। हाँ जी, क्या हाल चाल है? सब टनाटन यार, टनाटन ही रहने चाहिए। तो यार आज क्या करेंगे हम? आज कुछ अलग करेंगे। तो हमारे पास है एक ताला, मतलब लॉक, इंग्लिश में लॉक बोल सकते हैं। और ये कंपनी का बासी डबल लॉकिंग का। और ये कंपनी दावा करती है हम सबसे मजबूत ताला बनाते हैं, सबसे ही मजबूत। और यार मैं मार्केट में भी गया, मैंने उनसे कहा फुल मजबूत ताला दे दो, फुल मजबूत। जिन्होंने ना ये ताला हमको प्रोवाइड कराया, वासी कंपनी का डबल लॉकिंग है। इसका फोटो डाल दूंगा, फोटो देख लेना। तो यार हम इसका लेंगे टेस्ट। अब देखते हैं टेस्ट किस प्रकार लेते हैं। हमारे पास कुछ नाजी बम और कुछ सरस्वती बम। अब देखते हैं ये टेस्ट को पास कर पाता है या फेल हो जाता है। हमारे पास इसका 3 राउंड है, 3 राउंड में देखते हैं एक राउंड में फेल जाता है, पास जाता है। चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं, अपने सेटअप की ओर बढ़ते हैं। नजदीक लिया यार, तो भाई लोगों 3 बार टेस्ट लिया, इसका 3 बार पास कर चुका। बाकी में यार कंपनी मजबूत ताला बनाती है यार। कंपनी के अगर ताला परचेज करना है तो कर सकते हैं। स्पॉन्सर नहीं किया यार, मैं बस बता रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आई होप यार वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें प्लीज यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और यार चैनल सब्सक्राइब कर ले, और जिससे कि हम आपके लिए और भी फाड़ू वीडियो बना लें यार। कुछ समय आज हम कुछ स्टैंड भूल हैं घर पे, तो आने वाले समय में बहुत ही तगड़ी वीडियो आएंगे यार। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, और कीप सपोर्ट में, कीप लव मी।